भाई अब वोल्वो की गाड़ी तो आपको बहुत दिखा दी होंगी, आज दिखाने वाला हूँ उसका ट्रक। अब कौन कहता है कि इलेक्ट्रिक बैटरियों में दम नहीं होता। इतना बड़ा ट्रक सिर्फ इलेक्ट्रिक बैटरी से ही चलने वाला है। फुल चार्ज में ये ट्रक 300 किलोमीटर तक चल जाता है। फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। ये देखो इसके चार्जिंग पोर्ट यहाँ पर दिए गए हैं और भाई इसको आप डीसी फास्ट चार्जिंग से 1.5 से 2 घंटे में फुल चार्ज कर सकते हो। ये देखो कितने बड़े ORVM हैं और इसके ठीक नीचे आपको मिल जाएगा ये कैमरा। और भाई आपको एयर सस्पेंशन दिया गया है जिसकी वजह से ड्राइवर भी मजे से अपना रास्ता काटेगा और आपका जो सामान है वो भी टूटेगा नहीं। अब इसमें आपको ड्राइवर मॉनिटरिंग सिस्टम से लेके ADAS, इमरजेंसी ब्रेकिंग सब कुछ मिल जाने वाला है। इस ट्रक में आपको 6 बैटरी दी गई है। कितनी 540 किलोवाट आवर की, और साथ में मिल जाएंगी 3 इलेक्ट्रिक मोटर की जो कीमत है उसको सुन के आप हैरान रह जाओगे। इसकी कीमत करीब 4 करोड़ रुपए है।